अस्सलाम वालेकुम। आज हम आए हैं पाकवील के ऑफिस बापरा टाउन वाले में, इसमें ऑयल चेंज करवाने। तो इधर अब रश काफ़ी है क्योंकि नाम बड़ा है, तो काम माशाल्लाह ठीक करते हैं, लेकिन टाइम जितना बड़ा नाम हो उतना बड़ा सेटअप नहीं है इनका। सेटअप थोड़ा तो टाइम लगता है इधर काफ़ी आगे ना, और वेटिंग पे हैं हम। बाकी इनका सेटअप ठीक है। वेव कार स्टार्ट कर। तकरीबन आधा घंटा लगा इधर। हमला इनका एजुकेट है काफ़ी।